ओह वाह! वाटर टैंकर ओह हो! ये कितना स्पीड में जा रहा है, कहाँ पे जाएगा? ओह वाह! ये देखो, देखो, देखो। ओह वाह! ये तो पुल आ गया। वेरी नाइस वाह! ओह नो! रुक जाओ भाई, रुक जाओ। वाह! ये देखो, यहाँ तो पुल ही पूरा नहीं बना हुआ है। ओह नो! ये देखो। ओह वाह! ऑटो रिक्शा क्या करने आ रहा है इधर? ओह हो! वाह, वाह! ओह वाह! ये भी पुल पे आ रहा है। ओह नो! ये तो पुल ही गिरा दिया। चलो, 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 चलो। ओह नो! रुक जाओ, रुक जाओ, रुक जाओ। ओह नो! वाह यार! ये देखो पुल ही नहीं बना, ये दोनों की दोनों गाड़ियाँ आके यहाँ पे खड़ी हो गई हैं। ओह नो! अब मैं क्या करूँ? यह पुल तो बनाना पड़ेगा इन सारी। ओह वाह यार! यहाँ पे तो चिंटू भी हैं। वाह चिंटू, क्या हाल है? चलो चलो गाड़ी पीछे करो। वाह! ये देखो, ऑटो रिक्शा को भी पीछे करो। वेरी नाइस। ये देखो, दोनों गाड़ियाँ पीछे हो चुकी हैं। चलो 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 चलो, अब पुल बनाना पड़ेगा। वाह! चलो इसी से पुल बनाते हैं। चलो भाई, ट्रैक्टर लेके आ जाओ, आ जाओ। वाह! ये देखो, अपना ट्रैक्टर आ रहा है। वेरी नाइस। चलो चलो। वाह! ये देखो, ट्रैक्टर पहुंचने वाला। वेरी नाइस। ये देखो, ट्रैक्टर अपना पहुंच गया। ओह वाह! ये देखो, इस पे कैसे लोड करूंगा यार, ये तो पुल बहुत ही बड़ा है। चलो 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 चलो, लोड करके देखता हूँ ये लेके चल पाता है कि नहीं। चलो भाई। वाह! ये देखो, अपने ट्रैक्टर पे लोड हो गए। ओह नो! ये देखो, ये तो चल ही नहीं पा रहा है। ओह नो! ये तो बहुत ही भारी वजन है। ओह नो! ये देखो, देखो, चल तो रहा है लेकिन बहुत ही मुश्किल हो रहा है इसको चलने में। वाह! ये देखो भाई, ये देखो। ओह नो! ये देखो, ट्रैक्टर बराबर से नहीं चल पा रहा है। ओह नो! ये देखो, देखो, देखो। चलो चलो, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को ज़रूर लाइक करना। चलो चलो। ओह वाह! ये देखो, अपना ट्रैक्टर पहुंच गया है। चलो भाई। वाह! इसी में पुल को लगाना है। चलो चलो चलो, लगाओ भाई, जल्दी से लगाओ। वाह! ये देखो, अपना पुल इस पुल में जॉइंट हो रहा है। ओह वाह! ये देखो, वेरी नाइस। ये देखो, पुल तो कंप्लीट हो चुका है। ओह नो! अब तो इस पर से गाड़ियां आ जा सकती हैं। चलो भाई, ऑटो रिक्शा को यहाँ बगल में करो तो अपना वाटर टैंकर पास होगा। चलो चलो। वाह! ये देखो, अब वाटर टैंकर जा रहा है। आराम से लेके जाना भाई, पुल बहुत पतला है। चलो चलो। वाह! ये देखो, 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 अपना टैंकर जा रहा है। ओह नो! ओह नो! ये देखो, अपना वाटर टैंकर गिर गया। ओह नो! पुल के नीचे। ओह नो! ये देखो भाई, अपना वाटर टैंकर गिर गया है। ओह हो! अब क्या करूं? ये देखो, ऑटो रिक्शा ऊपर ही है, वाटर टैंकर नीचे गिर गया है। अब लगता है मुझे जेसीबी लाना पड़ेगा। चलो भाई, चलो, जेसीबी वाले चलते रहो। ओह नो! ये देखो भाई, जेसीबी वाला भी आ गया इसी पुल पे। ओह नो! यहाँ तो ऑटो रिक्शा है। चलो भाई, ऑटो रिक्शा को आगे बढ़ाओ। वाह! ये देखो, ऑटो रिक्शा आगे बढ़ रहा है। ओह वाह! ये देखो, संभाल के लेके जाना। ओह नो! ये देखो, ये भी पलटी हो गया। वाह! ये तो पलटी होके सीधा हो गया। वेरी नाइस। चलो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। चलो चलो, ऑटो रिक्शा को बाहर निकालो। वाह! ये देखो, ऑटो रिक्शा बाहर निकल रहा है। ओह हो! वाह! ये देखो भाई, ऑटो रिक्शा बाहर निकल चुका है। चलो चलो चलो, ऑटो रिक्शा को घर पे चलो, खड़ी कर दो इसको। वाह! ये देखो, ऑटो रिक्शा अपने घर पे पहुंच गया है। वेरी नाइस। चलो भाई, चलो, अब जेसीबी को लेके चलो। चलो चलो चलो, अभी अपना वाटर टैंकर को निकालना है बाहर, आराम से लेके चलना जेसीबी को। वाह! ये देखो, जेसीबी आ रहे। वेरी नाइस। बहुत ही अच्छी तरीके से ये पुल पर से उतर गई है। चलो चलो। ओह नो! यहाँ पे ट्रैक्टर भी खड़ा हुआ है। चलो भाई, जेसीबी चलो। वाह! ये देखो, अपनी जेसीबी पहुंच गई है। चलो, टोचन करो, टोचन करो भाई, वाटर टैंकर को निकालना है बाहर। ओह वाह! ये देखो, टोचन हो चुका है। चलो भाई, वाटर टैंकर निकल जाओ। ओह वाह! वेरी नाइस। वाटर टैंकर सीधा हो चुका है। ओह हो! वाह! चलो चलो चलो, बाहर निकालो वाटर टैंकर को। ओह नो! आराम से निकालना, आराम से निकालना। बहुत ही बड़ी बड़ी ये खाई है। चलो चलो। वाह! ये देखो भाई, अपना वाटर टैंकर बाहर निकल चुका है। चलो, अब ये देखो कहाँ पे जा रहा है। ओह नो! ये तो फिर से पुल पे जा रहा है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को ज़रूर लाइक करना। चलो चलो। वाह! ये देखो, आराम से लेके जाना भाई, आराम से। वाह! वेरी नाइस। इस बार बहुत ही अच्छी तरीके से अपना वाटर टैंकर निकल गया है। ओह हो! चलो, घर पे छोड़ दो इसको। वाह! ये देखो, चलो चलो भाई, जेसीबी को लेके चलो। वाह! जेसीबी कहाँ पे जा रही है? ओह हो! वाह! ये भी पुल पे चढ़ेगी। ओह नो! आराम से, आराम से। ओह वाह! ये देखो, पुल पे चढ़ रही है। ओह हो! वाह!
और उधर देखो चिंटू भी देख रहे हैं जेसीबी वाले को। चलो चलो भाई चलो। वाह ये देखो अपनी जेसीबी बहुत ही अच्छी तरीके से उतर गई है। ओह हो वाह। चलो चलो इसको भी घर पे छोड़ दूँ। वाह वेरी नाइस। ये देखो इन सारी गाड़ियां यहाँ पे आ गई हैं। अभी तो अपना ट्रैक्टर है। चलो भाई ट्रैक्टर को लेके चलो चलो। वाह ये देखो अपना ट्रैक्टर जा रहा है। ओ वाह ये भी पुल पर से जाएगा। अच्छा अच्छा वाह। चलो चलो चलो। ये तो चिंटू को लाने जा रहा है। ओ वाह ये देखो भाई चिंटू ट्रैक्टर अपना आ गया है आपको लेने। चलो चलो चलो। वाह यहीं पे ट्रैक्टर को खड़ा कर दो और चलो भाई चिंटू को बैठाओ। चलो भाई चिंटू चलो घर पे चलते हैं। चलो वाह ये देखो चिंटू ट्रैक्टर में बैठ चुके हैं। चलो भाई अब ट्रैक्टर को आगे बढ़ाना होगा और बहुत ही आराम से लेके चलना होगा, नहीं तो अपना ट्रैक्टर पलटी हो जाएगा। वाह ये देखो अपना ट्रैक्टर बहुत ही अच्छी तरीके से निकल गया। ओह नो ये देखो ये तो एक्सीडेंट कर दिया ट्रक में आके मिनी वाले डंपर में। ओह नो ये देखो अपना ट्रैक्टर भी पलटी हो गया और ये मिनी वाला डंपर भी पलटी हो गया। ओह नो ये देखो भाई ढोल बजैया यहाँ पे थे। ओह नो यार अब क्या होगा। चलो यार आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और जेसीबी को लेके आते हैं और वीडियो को लाइक कर दो। चलो चलो जेसीबी वाले चलो भाई इन सबको यार खड़ा करना पड़ेगा। चलो वाह ये देखो अपनी जेसीबी आ गई है। चलो भाई इन सबको खड़ा कर दो। वाह ये देखो मिनी वाला डंपर खड़ा हो गया। वेरी नाइस। चलो अभी अभी अपना ट्रैक्टर भी है, ट्रैक्टर को भी खड़ा करना पड़ेगा। चलो चलो। वाह ये देखो ट्रैक्टर है अपना यहाँ पे गिर गया है। ओह नो चलो चलो पलटी हो गया है। चलो आराम से भाई। ओह वाह वेरी नाइस। ये देखो अपना डंपर और ट्रैक्टर दोनों के दोनों खड़े हो गए हैं। और देखो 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 ये चिंटू कैसे लग रहे हैं इसमें। ओह वाह जेसीबी। चलो चलो भाई अपना ट्रैक्टर अब अपने घर पे आएगा। ओह वाह ये देखो अपना ट्रैक्टर अपने घर पे पहुंच गया। वेरी नाइस। चलो बच्चों चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। और देखो देखो अपना जेसीबी भी आ रहा है। ओह हो वाह ये देखो कितनी सुंदर ये जेसीबी है। चलो भाई जेसीबी पहुंचने वाली है। चलो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर दो। वाह जेसीबी भी पहुंच गई। चलो अभी मिनी वाला डंपर आ रहा है। ओह वाह ये देखो मिनी वाला डंपर भी पहुंच गया। देखो भाई कितनी सारी गाड़ियां हमारे पास हैं। चलो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को ज़रूर लाइक करना।